ओके, गुड इवनिंग एवरीवन। लेट्स स्टार्ट द सेशन। टुडे वी आर डिस्कसिंग बेसिक्स ऑफ फंडामेंटल एनालिसिस। इफ टाइम परमिट्स वी विल डिस्कस द टूल्स आल्सो। गुड टू गो अहेड। यस, so what we are discussing today, just before that, a disclaimer: this presentation is for study purpose only. No investment advice or no trading call is there. Do your own research before taking any decision. Take advice from SEBI registered advisor before investing. What are the learning objectives of today's session? First is approach of security analysis. Approaches to security analysis. Then, what is fundamental analysis? Then, part of we will discuss some part of difference between fundamental analysis and technical analysis, in short, not in detail. Then why fundamental analysis is required, then approaches of fundamental analysis and pillars of fundamental analysis, the main three pillars: economics, sectors and company. Then we will discuss quantitative and qualitative check in fundamental analysis, and if time permits we will see the use of websites skinner.in and Trendline. So then what are the two approaches of security analysis? One is fundamental analysis and the second is technical analysis. Fundamental analysis attempts to look at fundamental factors that affect risk return characteristics of the security, and technical analysis is based on is concentrates on demand and supply of securities and prevalent trend in the share price in various market indices in the stock market. Just a minute, let me have. Now, what is fundamental analysis? Fundamental analysis is a method of determining a stock's real fair market value. फेयर मार्केट वैल्यू मतलब कितना। समवन अमित सर, आप कुछ ट्रैक कर रहे हो स्क्रीनशॉट का या और कुछ? फेयर मार्केट वैल्यू। देन फंडामेंटल एनालिस्ट सर्च फॉर स्टॉक्स दैट आर करेंटली ट्रेडिंग एट अ प्राइस दैट आर हायर और लोअर देन द देयर रियल वैल्यू। मतलब वो क्या कर रहे हैं, फंडामेंटल एनालिस्ट क्या करता है कि स्टॉक का जो रियल वैल्यू है उससे हायर या लोअर वैल्यू पे जो स्टॉक ट्रेड कर रहे हैं वो एनालाइज करेगा। देन इफ द फेयर मार्केट वैल्यू इज हायर देन द मार्केट प्राइस द स्टॉक इज डीम्ड टू बी अंडर वैल्यूड एंड अ बाय रिकमेंडेशन इज गिवन। मतलब अगर फेयर मार्केट वैल्यू if it is greater than current market price then fundamental analysis ke hisab se buy signal generate rahega।
And these are some points of differences between fundamental analysis, meaning we have gone through just now. Then relevant for fundamental analysis is relevant for long-term investment, and technical analysis is for short-term investment or trading. Fundamental analysis is useful for investing, whereas technical analysis for trading. Objective fundamental analysis to identify the intrinsic value of the stock, and technical analysis to identify the right time to enter or exit the market. Then, how decision making is affected by this fundamental and technical analysis? In fundamental analysis, decisions are based on the information available and the statistics evaluated, whereas in technical analysis, decisions are based on the market trend and prices of the stock. Fundamental analysis focuses on both past and present data, whereas technical analysis is based on past data. Technical analysis हम chart पे करते हैं, और chart क्या देता है हमको? सिर्फ past का data, उसके base पे. Then economic report, news, events, and industry statistics are the form of data for fundamental analysis, whereas only chart is for technical analysis. Chart में फिर price आ जाएंगे, फिर आप अलग अलग type का chart use कर सकते हो, and ऑसिलेटर और इंडिकेटर्स उसमें आप यूज कर सकते हो. फंडामेंटल एनालिसिस इज फॉर लॉन्ग टर्म पोजिशन ट्रेडर, लॉन्ग टर्म और पोजिशनल ट्रेडर. और टेक्निकल एनालिसिस इज फॉर स्विंग ट्रेडर, शॉर्ट टर्म एंड डे ट्रेडर. फंडामेंटल एनालिसिस प्रेडिक्ट्स ऑन द फ्यूचर प्राइजेस, प्रेडिक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ पास्ट एंड प्रेजेंट परफॉर्मेंस एंड profitability of the company, whereas in technical analysis, future prices are predicted on the basis of chart and indicators. In fundamental analysis, information reaches to the retailer much late, whereas in technical analysis, information reaches live click by click. Every click, the price is going to change. Buy sell decision. In fundamental analysis, buy sell decision takes time to materialize around results or news, whereas in technical analysis, it can be made objectively. In fundamental analysis, extensive efforts to research are required in fundamental analysis, where in technical analysis, comparatively less efforts to analyze. आपको चार्ट पढ़ते आना चाहिए तो आप अच्छी तरह से टेक्निकल एनालिसिस कर सकते हो. देन व्हाई फंडामेंटल एनालिसिस इज रिक्वायर्ड और व्हाई इट इज इम्पोर्टेंट. फंडामेंटल एनालिसिस इवेल्युएट्स द इंडिविजुअल कंपनीज बाय लुकिंग एट द फर्म्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एंड एग्जामिनिंग वेरियस रेशियोज एंड अदर मैट्रिक्स. देन द फंडामेंट मतलब इसमें क्या होता है कि अलग अलग कंपनीज का एक अलग अलग कंपनी में से एक पर्टिकुलर कंपनी के लिए फंडामेंटल एनालिसिस में उसका फाइनेंशियल स्टेटमेंट एग्जामिन करेंगे एंड उसके वेरियस रेशियो जो है वो देखेंगे, अदर मैट्रिक्स जो भी रहेंगे उसमें वो देखेंगे, और वो बेसिस पे फंडामेंटल एनालिसिस होएगा उस कंपनी का. फंडामेंटल एनालिसिस इज यूज टू एस्टिमेट ए कंपनीज इंट्रेंसिक वैल्यू बेस्ड ऑन its revenues, profits, cost, capital structure, cash flow and so forth. और कई सारी चीजें इसमें इन्वॉल्व होगी. उसमें क्या देखें करते हैं कि हम इंट्रेंसिक वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं. देन कंपनी मैट्रिक्स कैन बी कंपेयर्ड विथ इंडस्ट्री पीयर्स एंड कॉम्पिटिटर्स. पर्टिकुलर कंपनी हमने सिलेक्ट कर ली, फिर उसको उसके कॉम्पिटिटर्स और पीयर्स जो है उसके साथ में हम कंपेयर करेंगे कुछ डेटा और देखेंगे कौन सा अच्छा है उसमें से. देन फाइनली देर कैन बी कंपेयर, दिस कैन बी कंपेयर्ड टू द ब्रॉडर मार्केट और लार्जर इकोनॉमिक इन्वायरमेंट. ये कंपनी एनालिसिस करते समय फिर वो पैरामीटर्स हम ब्रॉडर मार्केट के साथ में कंपेयर करेंगे, और एग्जांपल मैं बाद में दूंगा इसका,
और लार्जर इकोनॉमिक इन्वायरमेंट के साथ में। इन शॉर्ट वी कॉल फंडामेंटल एनालिसिस को हम यहाँ पे अभी आगे एफए बोलेंगे, फंडामेंटल एनालिसिस। देन व्हाट आर द टू अप्रोचेस इन फंडामेंटल एनालिसिस? गोइंग गुड, एवरीथिंग इज क्लियर? कमेंट करो भाई, यस नो क्या है? देन अप्रोचेस ऑफ फंडामेंटल एनालिसिस, वन इज बॉटम अप अप्रोच एंड सेकंड इज टॉप डाउन अप्रोच। बॉटम अप में क्या होगा, नीचे से हम ऊपर की तरफ जाएंगे, और टॉप डाउन में टॉप से हम नीचे की तरफ जाएंगे। फैक्टर्स तीनों जगह सेम है, इकोनॉमी दोनों जगह है। बॉटम अप में सबसे लास्ट में इकोनॉमी को देखेंगे, टॉप डाउन में पहले इकोनॉमिक एनालिसिस करेंगे। सेक्टर्स दोनों जगह पे मिडल में आएगा, सेक्टर्स कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, और कंपनीज बॉटम अप अप्रोच में पहले कंपनीज लेंगे, फिर सेक्टर्स लेंगे, फिर इकोनॉमी की तरफ देखेंगे, और टॉप डाउन अप्रोच में पहले इकोनॉमीज देखेंगे, फिर सेक्टर्स देखेंगे, फिर कंपनी देखेंगे। नाउ दीज आर द थ्री पिलर्स ऑफ फंडामेंटल एनालिसिस। फर्स्ट इज इकोनॉमिक एनालिसिस, सेकंड इज इंडस्ट्री और सेक्टर एनालिसिस, थर्ड इज कंपनी एनालिसिस। इफ यू टेक बॉटम अप अप्रोच और टॉप डाउन अप्रोच, इन बोथ द केसेस दीज थ्री आर द मेन पिलर्स ऑफ द एनालिसिस। देन इन फंडामेंटल एनालिसिस हाउ डू वी डू द इकोनॉमिक एनालिसिस? फर्स्ट वी टेक आवर ओन इकोनॉमी, इंडियन इकोनॉमी क्या कर रही है, हाउ इज द जीडीपी ग्रोथ रेट, देन ट्रेड डेफिसिट क्या है, इन्फ्लेशन कितना है, एक्सचेंज रेट मूवमेंट कैसे हो रहा है, इंडियाज बैलेंस ऑफ पेमेंट कैसा है, देन बजट एंड सेक्टोरियल एलोकेशन कैसे हो रहा है। ये पहले हम अपने इंडियन इकोनॉमी के कंटेक्स्ट में देखेंगे, देन हम देखेंगे ग्लोबल इकोनॉमी में क्या चल रहा है। ग्लोबल इकोनॉमी में सबसे ज्यादा यूएस स्टॉक मार्केट जो है वो उसको मदर मार्केट बोला जाता है, और उसकी वोलेटिलिटी जो है वो कहीं ना कहीं सारे वर्ल्ड के मार्केट को अफेक्ट करती है। देन सेकंड इज द बॉन्ड यील्ड, एंड नेक्स्ट वॉर और वॉर लाइक सिचुएशन, अननोन थिंग्स अगर कुछ उभर के आ जाती है तो वो है। देन फाइनेंशियल क्राइसिस अगर कहीं आ रहे हैं, जैसे डॉट कॉम बबल था, देन यूएस में एक इसका आया था, रियल इस्टेट के कुछ ये हो गए थे, और कुछ कंपनीज के बारे में भी कुछ ये हो गया था, उसके बाद में सारे वर्ल्ड की इकोनॉमीज में कुछ ना कुछ उसका इम्पैक्ट हुआ था। जैसे अभी जो हमारा पेंडेमिक आया था वो भी एक इम्पैक्ट करता है। एंड हाउ इज द टोटल वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक? अगर समझो सारे वर्ल्ड ग्लोबल इकोनॉमी में अगर रिसेशन चल रहा है, तो इंडियन इकोनॉमी अगर कितनी भी अच्छी करे तो हम प्रोग्रेस कर सकेंगे क्या? नहीं। जस्ट मिनट, आई एम अलाउइंग द पार्टिसिपेंट टू अनम्यूट देमसेल्व्स। ओके, अगर किसी का कोई क्वेश्चन है तो वो बीच में पहले हैंड रेज करे और फिर बाद में क्वेश्चन पूछ सकता है। नाउ इकोनॉमिक एनालिसिस करते समय हमको क्या क्या चीजें देखनी है? इंडिया का इकोनॉमी एनालिसिस हम जब करेंगे तो पहले सबसे बड़ी चीज आएगी एग्रीकल्चर क्या है, देन पॉपुलेशन का ग्रोथ कैसा हो रहा है, देन इंटरेस्ट रेट क्या है, इंटरेस्ट रेट इफ इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग, देर आर वेरियस इम्पैक्ट्स ऑफ दोज, देन नेचुरल रिसोर्सेस हमारे कैसे है और उसका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो रहा है या नहीं, फिर गवर्नमेंट पॉलिसीज इन सब के फेवर में है या नहीं है। नहीं तो अगर गवर्नमेंट पॉलिसी अगर फेवर में नहीं है तो कितना भी हम कुछ कर ले क्या होगा। देन फॉरेन ट्रेड हमारा कैसा है, फॉरेन ट्रेड सरप्लस में है या डिफिसिट में है,
आज की तारीख में तो हमारा फॉरेन ट्रेड डेफिसिट में है, इसके लिए हमको क्योंकि हमारा इम्पोर्ट बहुत ज्यादा होता है और एक्सपोर्ट उसके मुकाबले कम होता है। देन इन्फ्लेशन, अगर इन्फ्लेशन अगर बढ़ता रहा, एक कंट्रोल के बाहर अगर जा रहा है, तो रियल वैल्यू ऑफ मनी कम हो जाएगी और उसकी वजह से कहीं ना कहीं हमारे इकोनॉमी को वो एडवर्स इम्पैक्ट करेगा। देन नेशनल इनकम कैसे ग्रो कर रहा है, अगर जीडीपी ग्रो कर रहा है तो नेशनल इनकम भी ग्रो करना चाहिए। अगर समझो सिर्फ एक क्लास का इनकम बढ़ रहा है, बाकी इन जनरल पब्लिक का अगर इनकम नहीं बढ़ रहा है, तो हमारी इकोनॉमी ग्रो नहीं कर सकेगी। देन डेमोग्राफिक फैक्टर्स, वो भी इसमें एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। देन स्टेबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट अगर स्टेबल है तो इकोनॉमी अच्छा मूव करेगी, कोई भी गवर्नमेंट रहने दो, मैं किसी पार्टी के फेवर में नहीं हूँ। अगर स्टेबल गवर्नमेंट है तो फॉरेन इन्वेस्टर भी इधर आएंगे, इन्वेस्ट करेंगे। देन लेवल ऑफ सेविंग कैसा है, वेदर द इन जनरल पब्लिक इज डूइंग वेल इनफ टू सेव समथिंग, तो वो इकोनॉमी अच्छा है, नहीं तो फिर अल्टीमेटली इन्फ्लेशन बढ़ेगा, इन्फ्लेशन बढ़ने से इकोनॉमी डाउन होएगी। इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज कैसी है, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी अगर अच्छी है तो हमारी इकोनॉमी ग्रो होने में बहुत अच्छी हेल्प होती है। और अगर हम देखेंगे तो पिछले कई सालों से गवर्नमेंट का फोकस इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी बढ़ाने पे ज़्यादा है। अगर आपका लॉजिस्टिक का टाइम कम होएगा, एक जगह से दूसरी जगह तक माल ढुलाई आसानी से हो जाएगी, तो आपका जो साइकिल टाइम है प्रोक्योर टू पेमेंट तक का, वो उसमें कम हो जाएगा। देन रिसर्च एंड डेवलपमेंट एक्टिविटीज अगर बढ़ रही है तो कहीं ना कहीं वो फ्यूचर में जाके हमारी इकोनॉमी को ग्रो होने में हेल्प करने वाला है। देन इकोनॉमी के बाद में आएगा इंडस्ट्री और सेक्टर एनालिसिस। सेक्टर एनालिसिस, इंडस्ट्री एनालिसिस अगर हम देखते हैं तो इंडस्ट्री के जो स्टेजेस है, सबसे पहले जब यहाँ पे कोई अगर नया इंडस्ट्री स्टार्ट हो रहा है, वो धीरे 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 ग्रो करेगा। पहले वो उसके इंट्रोडक्शन स्टेज में रहेगा, इंट्रोडक्शन स्टेज में धीरे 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 वो बढ़ेगा, फिर बाद में जब वो ग्रोथ स्टेज में आएगा तो उसका ग्रोथ जो है, अगर आप यहाँ पे ग्राफ देखोगे, वो फास्ट होएगा। फिर एक स्टेज ऐसे आएगी कि वो मैच्योरिटी स्टेज में आएगा, अभी उससे ज़्यादा वो बढ़ ही नहीं सकता। उससे ज़्यादा अगर वो इंडस्ट्री को बढ़ना है तो या तो उसको डाइवर्सिफिकेशन करना पड़ेगा अपने प्रोडक्ट में, या अपना एरिया ऑफ बिजनेस जो है उसमें डाइवर्सिफिकेशन करना पड़ेगा। यानी अगर पहले समझो सिर्फ वो इंडियन मार्केट में प्ले कर रही है तो उसको जाना पड़ेगा, कोई फॉरेन मार्केट देखने पड़ेंगे, वहाँ पे उसके प्रोडक्ट की डिमांड है क्या, तो उसको कैटर करना पड़ेगा, तो ही वो वहाँ से आगे ग्रोथ होगी। और जब ये सब कुछ नहीं होएगा तो एक स्टेज ऐसे आएगी जहाँ पे वो डिक्लाइन होने लग जाएगा। तो फंडामेंटल एनालिसिस क्या बोलता है, पिक द स्टॉक इन ग्रोथ स्टेज। तो ये जो स्टेज है, ये स्टेज में आपको वो पिक करना है। अभी कहाँ पिक करेंगे, यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है, डिपेंड। और एग्जिट व्हेन डिक्लाइन स्टेज स्टार्ट्स, यहाँ पे जब ये स्टेज स्टार्ट हो जाएगा तो आइदर आपको यहाँ या यहाँ पे एग्जिट कर लेना है। ये पॉइंट पे अगर आप एग्जिट कर जाते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं तो आपको ड्रॉडाउन झेलना पड़ेगा। एक 5-7 मिनट में हमारा मीटिंग खत्म होने वाला है, हम वापस से सेम लिंक से ये मीटिंग और 30 मिनट्स के लिए हम ज्वाइन करेंगे। देन व्हाट आर द अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स इन द मैक्रो इकोनॉमिक इन्वायरमेंट। ये जो चीजें हैं ये हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है और ये थ्रेट्स है। तो इकोनॉमिक साइकिल स्टेज में क्या, अगर बूम है तो वो अपॉर्चुनिटी है, अगर रिसेशन अगर आ रहा है तो वो हमारे लिए थ्रेट रहेगा।
देन ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, अगर उसमें ग्रोथ हो रही है तो अपॉर्चुनिटी है, उसमें डिक्लाइन आ रहा है तो थ्रेट हो रहा है। ऐसे ही ये कई सारे फैक्टर हैं इसमें। और एक इम्पॉर्टेंट है पर्सनल सेविंग, जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया, पर्सनल सेविंग ड्यूरिंग इन्फ्लेशन अगर इंक्रीज हो रहा है तो वो अपॉर्चुनिटी है, और अगर वो डिक्रीज हो रहा है, लोगों के पास में अगर खाने को पैसा नहीं है तो वो सेविंग क्या करेंगे, तो ये हमारे लिए थ्रेट है। हाउस कंस्ट्रक्शन, रियलिटी स्टेट, अगर रियलिटी सेक्टर अगर वो बढ़ रहा है तो हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है, और वो अगर डिक्रीज हो रहा है तो थ्रेट है। देन कॉरपोरेट टैक्सेशन, अगर कॉरपोरेट टैक्सेशन लो है तो हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है, अगर हाई है तो थ्रेट है। रेट ऑफ इंटरेस्ट मॉडरेट या लो अगर है तो बिजनेसमैन क्या करेगा, लोन लेगा और अपना बिजनेस एक्सपांड करेगा। अगर इंटरेस्ट रेट बहुत हाई है तो वो इंटरेस्ट रीपे करने करने में ही उसका कई सारा प्रॉफिट उसमें चले जाएगा और उसका प्रॉफिट ग्रोथ नहीं बचेगा। बैलेंस ऑफ ट्रेड अगर पॉजिटिव है तो वो हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है, और अगर नेगेटिव है तो वो थ्रेट है। रुपी इन फॉरेन मार्केट, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट, अगर रुपी स्ट्रांग है तो अपॉर्चुनिटी है, रुपी अगर वीक है तो थ्रेट है। आज हमारा रुपी देखें तो अदर करेंसी के मुकाबले अच्छा चल रहा है, बट डॉलर के मुकाबले में कमजोर है, ये हमारे फाइनेंस मिनिस्टर का स्टेटमेंट है। देन नेक्स्ट इज द कंपनी एनालिसिस। कंपनी एनालिसिस में हम क्या देखते हैं, पहले व्हाइल डूइंग द कंपनी एनालिसिस व्हिच फैक्टर हैज टू बी कंसिडर्ड, फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज द मार्केट शेयर ऑफ दैट कंपनी, कितना है। अगर समझो टोटल मार्केट शेयर में से वो कंपनी का 5% ही मार्केट शेयर है और वो फुल कैपेसिटी यूटिलाइज कर रहा है, तो उसको आगे बढ़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसको मैसिव मैसिव एक्सपेंशन करना पड़ेगा। अगर कोई कंपनी का मार्केट शेयर कम है और वो एक्सपेंशन कर रही है तो इसका मतलब क्या है कि उसको अपना मार्केट शेयर बढ़ाना है, फिर वो मार्केट पेनिट्रेशन करेंगी। उस समय हमको देखना है कि कंपनी का कल्चर क्या है, अगर प्रमोटर अच्छे हैं, कंपनी का रेपुटेशन बहुत अच्छा है तो वेल एंड गुड, और अगर प्रमोटर ही क्रूकेड माइंड के हैं तो वो कंपनी से दूर रहना है। देन कंपनी का फोकस क्या है, कंपनी के प्रमोटर जो बोल रहे हैं, कंपनी का मैनेजमेंट जो बोल रहा है, वो अपना जो व्यू शेयर करता है, जो कॉन कॉल वगैरह होते हैं, तो उस हिसाब से अगर वो परफॉर्म कर रही है, वेदर दैट कंपनी इज डिलीवरिंग और नॉट अकॉर्डिंग टू व्हाट दे से, वी हैव टू चेक दैट। देन व्हाट आर द वीकनेस ऑफ द कंपनी, व्हाट आर द स्ट्रेंथ ऑफ द कंपनी, वी हैव टू चेक दिस दिस इन डिटेल इन स्वॉट एनालिसिस, स्ट्रेंथ वीकनेस अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट एनालिसिस। देन व्हाट आर द कंपनीज गोल्स, गोल्स में इसके आएंगे, एक लॉन्ग टर्म गोल क्या है कंपनी का, देन मिड टर्म गोल क्या है, देन शॉर्ट टर्म गोल क्या है, वो हमको देखना है। अगर समझो शॉर्ट टर्म गोल, मिड टर्म गोल अचीव करने के लिए प्रयास कर रहा है या नहीं, वो देखना है। इफ मिड टर्म गोल इज इन लाइन विद द लॉन्ग टर्म गोल, देन वी कैन से दैट कंपनी हैज अ गुड फ्यूचर। अदरवाइज इफ दे डू नॉट को इनसाइड विथ ईच अदर, देन देर इज सम प्रॉब्लम। मैनेजमेंट इन शॉर्ट टर्म मैनेजमेंट इज सेइंग समथिंग विच इज नॉट गोइंग टू हेल्प देम टू ग्रो फॉर द लॉन्ग टर्म। देन स्वॉट एनालिसिस, स्ट्रेंथ वीकनेस थ्रेट एंड अपॉर्चुनिटीज, ये एनालिसिस करना है। देन कंपनी एनालिसिस में व्हाट इज द इंट्रेंसिक वैल्यू वर्सेस मार्केट प्राइस डिसीजन कैसे लेने का है, व्हाट इज द इंट्रेंसिक वैल्यू, द प्राइस अ रैशनल इन्वेस्टर इज विलिंग टू पे टू एंड विलिंग टू पे फॉर एन इन्वेस्टमेंट गिविंग इट्स लेवल ऑफ रिस्क। लेवल ऑफ रिस्क को ध्यान में रखते हुए एक रैशनल इन्वेस्टर कितना
कितना पे करना चाह रहा है, दैट इज द इंट्रेंसिक वैल्यू. और मार्केट प्राइस इज ड्रिवन बाय द मार्केट. देन व्हाट इज द जनरल डिसीजन रूल टू बाय और सेल द सिक्योरिटीज बेस्ड ऑन इंट्रेंसिक वैल्यू एंड मार्केट प्राइस. इफ इंट्रेंसिक वैल्यू इज लेस देन मार्केट प्राइस देन बाय द सिक्योरिटी. इफ इंट्रेंसिक वैल्यू इज ग्रेटर देन मार्केट प्राइस देन बाय द सिक्योरिटीज. इफ इंट्रेंसिक वैल्यू इज लेस देन मार्केट प्राइस देन सेल द सिक्योरिटी. इफ इंट्रेंसिक वैल्यू इज इक्वल टू द मार्केट प्राइस, यानी यहाँ पे अगर इक्विलिब्रियम हो रहा है तो वहां पे हमको कोई एक्शन नहीं लेनी है. ठीक है, गोइंग गुड. मोस्ट प्रोबेबली दिस मीटिंग विल एंड इन 3 मिनट्स. टिल देन वील सी. ओके, देन फर्स्ट वी हैव सीन दिस इन कंपनी एनालिसिस. हाउ वी हैव टू एनालाइज द कंपनीज, दीज आर द वेरियस फैक्टर ऑन विच वी हैव टू चेक द कंपनी परफॉर्मेंस. देन इंट्रेंसिक वैल्यू एंड मार्केट प्राइस. ऑन दैट बेसिस वी हैव टू टेक बाय और सेल डिसीजन. एंड देन देर आर सम क्वालिटेटिव चेक्स विच आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. वी विल रेज्यूम दिस मीटिंग विद इन 5 मिनट्स बिकॉज द मीटिंग इज गोइंग टू एंड. एंड देन वी विल स्टार्ट फ्रॉम दिस. थैंक यू फॉर बींग विद मी. I am ending the meeting. Again, we will join on the same link.